भाई ने तलील कम्युनिकेशन से लिया है HP का लैपटॉप, फाइनेंस करवाया है। ऑफिस वर्क के लिए लैपटॉप लिया है सर ने HP का। इसकी अनबॉक्सिंग करने, फाइनेंस करवाया है। ये देखिए, आप भी आइए, अवेलेबल है स्टॉक HP का लैपटॉप। ऑलमोस्ट सारे मॉडल मिल जाएंगे यहाँ पे अभी आपको। कैसा लगा सर लैपटॉप? अच्छा है? अच्छा है, ठीक है।